चाची, आप कहाँ से आए हैं? कोठियारे से। कोठियारे से। का दिक्कत रहा आपके कि हमारे यहाँ ट्रीटमेंट करावे नहीं? गर्दन से रहा है। अच्छा, ये समय ट्रीटमेंट के बाद ये समय कितना तक रिलीफ मालूम देते? हल्का जैसे आराम हो? हाँ। कोनो दवाई ववाई तो ना खिलो नहीं हम? नहीं। उधर देखा, कैमरा तरफ देखा। कोनो दवाई ववाई ना खिलो नहीं? नहीं। कहाँ से दवाई आप पहले रहनी है? रामा में, कुटौली हाँ। और कोई ना के करे यहाँ के श्याम डॉक्टर। अच्छा। ये बतावा कि जब लोगों के दवा खाते रहलू तो आराम रहल? तनिको आराम ना रहल? नहीं। हम तभी दवा कौन ना खेलेला, आराम लगभग 25-30% लगत। हाँ, हल्का नहीं इनकर पूरा हाथ हो चर करता है, कपार चर। इसमें का स्थिति है? इसमें ठीक है ना? हाँ। अब लोगन की बताइबू कि ना कि हमार बहुत अच्छा रिलीफ हो। हाँ, बताए का है ना। ठीक। हाँ। धन्यवाद।